बीएसएनएल जियो। आर्ट के बात करते हैं। बीएसएनएल तेरी कुंडली है मेरे पास, बोलू क्या? बोलता जा। बीएसएनएल तू 2002 में इंडिया में आया, लेकिन आज तक तू अपना 4G और 5G नेटवर्क लॉन्च नहीं कर पाया। बीएसएनएल तेरी इंटरनेट स्पीड भी ऐसी है, चली तो लाख की, नहीं चली तो खाक की। गुड गुड, आई लाइक इट। जियो तेरा भी है मेरे पास पूरा बाबा टाटा। पहले तूने सबको फ्री में डाटा बांटा। जियो तेरा 4G नेटवर्क अच्छा चल रहा था, लेकिन तू पैसा कमाने के लालच में इतना अंधा हो गया कि तूने 5G लॉन्च कर दिया। और हाँ, तू टाटा डोकोमो, टेलीनॉर, एयरसेल जैसे सिमों को मारकर सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ता गया और तू टेलीकॉम इंडस्ट्री का डॉन बन गया। और हाँ, अपने बेटे की शादी करने के लिए तूने हर रिचार्ज पर 100 रुपए बढ़ा दिए। पक्का दोगला है रे तू। सुन बीएसएनएल, जैसा चल रहा है वैसा चलने देते हैं, दोनों मिलके पब्लिक का चूतिया काटते हैं। बोल क्या बोलता है? पता नहीं टेलीकॉम इंडस्ट्री में तेरे जैसे नेट